सिर्फ और आप देख रहे हैं इस्लामाबाद वाला टेक्निकल यूट्यूब चैनल। आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये ख़ास कर उन लोगों के लिए जो डक्ट सिपलोड का काम करते हैं या मरकज़ी एसी का काम करते हैं, यानी सेंट्रल एसी का काम करते हैं। ये डक्ट सिपलोड का एसी है योर्क का 5 टन का। तो इसमें मिस्टेक ये हुई है कि इसके किसी ने ब्लोअर उल्टे लगा दिए। ये आप देख लें, ये ब्लोअर इसके उल्टे लगे हुए हैं, ये हवा नहीं निकाल रहा है। ये देख लें निशान कैसे बना हुआ है। हमने भी इसको 2-3 दफ़ा किया है, हमें नहीं पता था कि इसके ब्लोअर उल्टे लगे हुए हैं। इसका सर्विस भी किया है हमने, अंदर से भी किया है, बाहर से भी किया है, गैस भी चेक की है, फ़िल्टर वगैरह भी साफ़ करते थे, लेकिन ये ठंडा नहीं कर रहा था। तो आज जब हमने इसको खोला है तो पता चला कि इसके ब्लोअर ही उल्टे लगे हुए हैं। ये किसी बंदे ने इसके ब्लोअर उल्टे लगा दिए हैं। तो इसको फिर खोल के हम सीधा करेंगे। तो ये ख़ासकर उन लोगों की लिट्टी पर जो एसी का काम करते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम हो, हवा ना निकले तो चेक कर लीजिएगा कि कहीं ब्लोअर तो उल्टे नहीं लगे हुए। ये इसलिए वीडियो बनाई है। वीडियो देखने ये जी अभी सीधे कर दिए हैं, ये देख लें आप, ये ऐसे हो। ये या तो किसी बंदे ने यानी लगाने के वक्त इसको पता नहीं चला तो उल्टे हो गए, या फिर कंपनी से ही उल्टे आए हैं, यानी उल्टे लगे हैं। बाज़ का हो जाती है ना गलती, उल्टे लग जाते हैं। ये देख लें, ये योर्क का एसी है 5 टन का डक्ट सिपलेट। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए।